ये लगभग जो है ना 65 मीटर गहरी है। यहाँ पे बैठने के लिए इन्होंने बना रखी है बेंच। हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू दी चैनल फ्रॉम कतर। और आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। आज नॉर्मल डे से बिल्कुल डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं जा रहा हूँ दोहा से बाहर लगभग 30-40 किलोमीटर दूर, क्योंकि वहाँ पे एक जो है ना केव मतलब गुफा है जिसे बहुत लोग देखने के लिए जाते हैं। तो मैंने और मेरे दोस्त जो फेरोज़ भाई हैं, इन्होंने डिसाइड किया कि आज हम लोग भी चलते हैं उधर देखने के लिए। ऐसा क्या है जो इतने लोग देखने के लिए जाते हैं। और धीरे धीरे दोहा के अंदर बहुत सारी चीज़ देख ली थी, तो मैंने सोचा कुछ डिफरेंट किया जाए। तो इसलिए हमने दोनों ने डिसाइड किया कि हम चलते हैं और कुछ वीडियो बना के लाते हैं वहाँ से और आपको भी दिखाते हैं। लेट्स सी, देखते हैं चल के क्या होता है वहाँ पे और कैसा एक्सपीरियंस रहता है हमारा। तो करते हैं आज की इस वीडियो को शुरू बिना किसी देरी के और चलते हैं। धीरे धीरे हम दोहा से बाहर निकल चुके हैं और अभी मेन हाईवे पे है। थोड़ा सा ऑफ रोड भी जाना पड़ेगा हमें, क्योंकि डेजर्ट में है वो। और गाइस ये है एग्जिट 37 केव के जाने के लिए मेन हाईवे से। चल के थोड़ा सा अंदर आ गए हैं और ये अंदर आने के बाद अब ऑफ रोड हो गया है बिल्कुल। यहाँ पे रोड बिल्कुल भी नहीं है, ये देख सकते हो आप। इस तरीके की कुछ ये रोड है उस गुफा तक जाने के लिए। तो अभी हम उधर को ही चल रहे हैं। और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी के जो है ना टावर भी बने हुए हैं, काफ़ी सारे लाइन है बिजली की, बड़ी बड़ी 2-3 लाइन एक ही साथ है। बिल्कुल लाइन के नीचे चल रहे हैं। रोड शायद अब बनाने वाले हैं या क्या कर रहे हैं। थोड़ी सी ऐसे खोद खाद के छोड़ दिए इन्होंने थोड़ी सी, लेकिन काफ़ी लोग आते हैं, काफ़ी ज़्यादा तादाद में इसे देखने के लिए। हम भी देखते हैं ऐसा क्या है इसमें चल के। कुछ एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने, लेकिन लाइफ में जो है ना टर्बुलेंस तो चाहिए। थोड़ा जो है ना उतार चढ़ाव आते रहना चाहिए। शहर की हवा लग लग के जो है ना दिमाग ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हम थोड़ा ऑफ रोड आ गए, लेकिन एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने कि इतना ज़्यादा ऑफ रोड हो जाएगा। वैसे यहाँ पे लग रहा है मुझे कि लोग रोड बनाएंगे, लेकिन ऐसी जगह रोड बना के बेकार हो जाती है, फिर अच्छा नहीं रहता। रोड नहीं बनाए, बस खाली ऐसे ही सही रहेगा। और गाइस ये देखो यहाँ पे, हाँ ये घूम रहा है। नहीं है, बस हमला न कर दे, हमला न कर दे, पीछे न पड़ जाए। और फाइनली हम पहुंच चुके हैं केव के करीब। इस तरीके से कुछ झाड़ियाँ जैसी मुझे यहाँ पे दिख रही है। हम पहुँच चुके हैं यहाँ पे
केव देखने के लिए। बहुत गर्मी हो रही है, आंखें भी नहीं खुल रही मेरे से तो सही से। तो ये ठीक मेरे पीछे इस तरफ जो है इसका बोर्ड लगा हुआ है, मुस्फिर नहीं है मिसफिर है, मिसफिर केव, ये इसका बोर्ड लगा हुआ है। और इस तरफ इसका एंट्रेंस है, यहाँ से हम चलते हैं अंदर। और इस तरफ भाई ये लगे हुए हैं 2 बोर्ड, एक अरबी में एक इंग्लिश में, जिसके बारे में इसकी सारी डिटेल्स दी हुई है, लोकेशन और कहाँ किस तरीके से है। और इस तरफ है ये केव। अब बारी है इसके अंदर चलने की, और दिखाते हैं आपको अंदर से चल के। काफी डेंजर है भाई। इस तरीके से इस तरफ कुछ ऐसा का हॉल जैसा बना हुआ है इसका, और ऐसे इस तरीके से कुछ देखने में लग रही है ऊपर से। और ये सेफ्टी के लिए ये सिर्फ यहाँ तक लगा रखी है, नीचे अपनी जिम्मेदारी पे अपने भरोसे जाओ, खुद रेस्पॉन्सिबल हो तुम नीचे जाने के लिए। काफ़ी गर्मी भी लग रही है यहाँ और काफ़ी डेंजर जैसी लग रही है ये। अभी देखो इस तरफ आप इसको इस तरीके से कुछ, अभी मैं चल रहा हूँ नीचे और देखते हैं आखिर तक जाके। काफ़ी डेंजर सिचुएशन जैसी लग रही है भाई। ये कोई आया होगा, बेचारे की चप्पल टूट गई होगी, लेडीज की पड़ी है चप्पल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और ये भाई कुछ इस तरीके से, ये आर्टिफिशियल नहीं है, दरअसल ये नेचुरल केव है, नेचुरल गुफा है बनी हुई। रेत पड़ी है। और ये देखो भाई, वहाँ से आया मैं इतने ऊपर से वॉक करते हुए यहाँ को इस तरीके से। अच्छा, ये ऊपर से मुझे छोटी दिख रही थी, यहाँ धीरे धीरे जैसे जैसे नीचे आया बड़ी लग रही है। ऊपर से ऐसे लग रहा था जैसे बहुत छोटी सी है। यहाँ पे कुछ जानवर है, रस्सी पड़ी है। ये भाई ये देखो, ये है वो केव। और हमारे दोस्त फैरूज भाई हैं ऊपर ही, वहाँ पे जहाँ से हमने एंटर किया था। और ये इस तरीके से यहाँ पे रेत भी पड़ी हुई है। और मैं आ गया बिल्कुल नीचे तक धीरे धीरे वॉक करके। काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में, मतलब ऐसा भी नहीं है कि जैसा मुझे एकदम से लगा था ऊपर से देखने में कि कुछ नहीं है, लेकिन नीचे आके थोड़ा रियलाइज़ हुआ कि
हकीकत में है देखने लायक, ऐसा भी कुछ बुरी चीज़ नहीं है। ये लगभग जो है ना 65 मीटर गहरी है और इसमें जो है ना विंटर्स में इसमें भर जाता है पानी यहाँ पे। तो अगर इसको अगर घूमने के लिए अगर आना भी है देखने के लिए तो इसको जो है ना आपको समर्स में ही आना पड़ेगा। समर जब भी हो, जैसे आजकल समर चल रहा है, समर सीज़न है, तो सब कुछ सूखा हुआ है, कोई पानी वानी नहीं है, तो आराम से आके आप घूम के जा सकते हो। और इस तरफ ये काफ़ी गहरी है, मतलब ऊपर से लगता नहीं कि इतनी गहरी है, लेकिन नीचे आके अंदाज़ा हो रहा है कि काफ़ी बड़ी है, ये उतनी छोटी सी भी नहीं है। केओ में इस तरीके की जो है ना ये लेयर्स जैसी दिख रही है और ऊपर तक इसमें सब ऐसी है, ये लेयर्स जैसी बनी हुई, एक के बाद एक के बाद एक। ये बीच बीच में डेजर्ट है, फिर वो है ऐसा है जैसे कि सदियों तक जो है ना पहाड़ रहा हो, फिर रेत आई हो उड़ के, मतलब फॉर एग्ज़ाम्पल कि क्या नाम डेजर्ट था, बारिश पड़ी जम गया, फिर दोबारा से उड़ के आई कहीं और से रेत, वो पड़ी रही, फिर उसके ऊपर जो है ना दोबारा से बारिश पड़ी जम गई, इस तरीके की जो है ना ये ऐसी लेयर जैसी बन रही है। मतलब देखने में ऐसे लग रहा है कि जैसे ये बनाई गई हो, लेकिन ऐसा नहीं है, ये कुदरती बनी हुई है, खुद ब खुद बनी है। और इसका मलबा है ये पड़ा है इस तरफ टूट के सारा। काफ़ी देर हो चुकी है आए हुए यहाँ पे और गर्मी भी लग रही है, जैसे काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब देखने में कुछ डिफरेंट। इतने दिनों से जो है ना सिटी लाइफ जी रहे थे, आज थोड़ा सा जो है ना बिल्कुल ऑफ रोड आके बिल्कुल जो है ना एक किस्म का जंगली माहौल में आ गए हैं। बाकी चलते हैं भी ऊपर को। काफ़ी देर हो गई, काफ़ी गर्मी भी लग रही है यहाँ अंदर, तो इसलिए थोड़ा सा बाहर को चलता हूँ मैं। थोड़ा डेंजर जैसा हो रहा है सिचुएशन, इस तरीके से कुछ चलना भी थोड़ा मुश्किल हो रहा है। हाँ ये देख सकते हो भाई, इस तरीके के कुछ पत्थर यहाँ पे हैं, चारों तरफ पड़े हुए हैं जो और ये इस तरफ से भाई इसका एंट्रेंस है और ऐसे नीचे तक मैं गया था वॉक करके यहाँ से। और अब चलते हैं बिल्कुल बाहर, यहाँ से चल के काफ़ी देर हो गई आए हुए, गर्मी भी लग रही है बहुत ज़्यादा। यहाँ से निकल के यहाँ पे वैसे इन्होंने थोड़ी सीढ़ियाँ जैसी बना रखी है, हल्की हल्की सी, लेकिन अंदर कुछ नहीं है ऐसा।
और इस तरफ हमारी केव है और इस तरफ लगी हुई है कुर्सियाँ बैठने के लिए, जहाँ पे जाके बैठते हैं थोड़ी देर हम। अंदर से आके हवा और पसीने का कॉम्बिनेशन ऐसा बना कि ठंडा ठंडा लग रहा है अब। यहाँ पे बैठने के लिए इन्होंने बना रखी है, बेंच लगा रखी है जिन पे आप बैठ सकते हैं। और इसकी ये थोड़ा सा जैन ऊपर छप्पर जैसा बना रखा है फूस का, और ये इस तरफ ये बेंचें लगा रखी है, 3 इस तरफ रखी है और सेम उस तरफ भी सेम ऐसा ही रखा हुआ है इसके एकदम बाहर। सो गाइज़, मेरा आज का वीडियो जो है ना कतर केव के बारे में था। ऑलरेडी मैंने आपको अंदर से दिखाया, काफ़ी अच्छा लगा मुझे भी देख के। एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने ऐसा हो सकता है, लेकिन देख के काफ़ी अच्छा लगा। और अगर आप कतर में रहते हैं और कुछ एडवेंचर करने का मन हो रहा है तो मुझे लगता है कि एक बेस्ट लोकेशन हो सकती है उसके लिए। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम एक ये है कि यहाँ पे बस और मेट्रो की कोई सर्विस नहीं है। आप या तो कैब से या अपनी कार से आ सकते हैं, उसके अलावा कोई साधन नहीं है। और इसी के साथ वीडियो को करता हूँ यहीं पे ख़त्म, और जल्द मुलाकात होगी आपसे एक और वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।